निकोबार द्वीप समूह की हरी भरी छतरी के बीचों बीच एक ऐसा शिकारी पक्षी छिपा है जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। छोटा, शांत और शायद ही कभी दिखाई देता है। यह है ग्रेट निकोबार सरपेंट ईगल, एक संकटग्रस्त रैप्टर जो सबकी नजरों के सामने होकर भी छुपा हुआ है। सिर्फ 38 से 42 सेंटीमीटर लंबा और 1 मीटर से कम के पंखों के फैलाव के साथ यह दुनिया के सबसे छोटे सरपेंट ईगल्स में से एक है।